आखिर मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 1, मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये जो मूवीज में हॉर्स की साउंड होती है वो असल में उनकी आवाज होती ही नहीं है, वो तो कोकोनट को बस इस तरह पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, आपने मूवीज में हीरो और विलन को लड़ते समय पंच मारने की आवाज तो सुनी होगी, लेकिन वो भी आवाज असली नहीं होती है, वो बस इस मांस के टुकड़े पर जो हाथ मारा जाता है, ना कि किसी रियल इंसान पर। नंबर 3, और ये जो मूवीज में हड्डियां और गर्दन तोड़ने की पिचक सी आवाज आती है, ये भी रियल नहीं होती, ये तो बस इस सब्जी की मदद से हाथों से तैयार की जाती है।